नाम बोलिए आपका। रोशन जहाँ किधर के है? भिवंडी। क्या तकलीफ थी पहले? वो वाल मेरा बंद नहीं होता था, पेट का वाल, तो इसके लिए मुंह से आवाज़ आती रहती थी। बहुत डेंजर गैस, आवाज़ आती थी। हाँ, गैस भी बहुत ज़्यादा सर पे आती थी, चक्कर आती थी, घबराहट, बेचैनी, दिन भर बहुत बेचैन रहती थी। तो जो आवाज़ आती थी और ये जो तकलीफ हो रही थी, ये कितने साल से थी आपको? ये कम से कम 5-8 साल से थी। 8 साल से थी। हाँ। हर आधा मिनट में एक बार आवाज़ आती थी जोर से, हाँ, जोर से ऐसे करके ऐसा आवाज़ निकलती है ना? थी। बहुत इससे ज़्यादा जोर से थी, हाँ, मैंने बहुत, देखा था, और एकदम अजीब, हाथ पैर कांपता था। है ना? हाँ। तो जब आवाज़ आती थी आपको, तो आपको क्या फील होता था? जैसे लास्ट टाइम आपने बताया मेरे को शर्म आती, लोग मुंह को देखते वगैरह मुझको वगैरह। ऐसे लगता है कि कुछ ऊपर का तो नहीं है, ऐसा ऐसा लगता था मुझको। बहुत बाबा लोग को भी दिखाए हम लोग, सब करे, है ना? डॉक्टर को भी, बड़े बड़े डॉक्टर लोग को भी दिखाए बॉम्बे में, हाँ। इंडोस्कोपी करे, सब करे। तो डॉक्टर लोग गैस की दवा देते थे, गैस है बोलते थे, वाल बंद नहीं होता बोलते थे। तो मगर अभी आपके पास से दवा लिए जब से बहुत फर्क पड़ा है। फर्क पड़ा मतलब दिन में से सिर्फ एक आध 2-4 बार हाँ आवाज़ हाँ, निकलती, वो भी थोड़ी सी देर के लिए होता है, नहीं तो पहले आपको लगातार होता कंटिन्यू रहता हर है। हाँ 30 सेकंड के बाद लगातार आवाज़ हाँ निकलती हाँ थी। हाँ आप रो रहे थे, मेरे पास आए थे हाँ, जब। बहुत हाल है। वही तो मैं बोली, इसके लिए तो इसके अब्बा को मैं ले बोली, अभी शुगर की दवा भी खत्म हुई, वो ले लेते हैं, चलिए। ठीक है। मैं अशोक आयुर्वेदा से बात कर रहा हूँ आपसे, ठीक है? हाँ। हमने आपसे कोई फ़ी ली? नहीं नहीं। कोई दवाई का खर्च लिया? नहीं। है ना? सिर्फ शहद की बोतल हाँ, ली आपसे, शहद का, हाँ। मध की बोतल ली, लीची का हाँ शहद, हाँ और उसकी दवा बना के आप ही को दी, हाँ है ना? हाँ। तो आप क्या बोलना चाहेंगे पब्लिक से? मैं तो यही बोलूँगी कि मतलब बहुत अच्छा है, आपको ट्राई करना चाहिए, एक बार फर्क पड़े तो फिर इलाज चालू करने का, क्योंकि मुझको तो फर्क पड़ा है। है ना?